पिल्लू सड़कों पर पानी भरा हुआ। बाराबंकी में बारिश का कहर किस कदर जारी है, इसकी तस्वीरों को आप लोग देखकर समझ सकते हैं। स्कूल हो, थाना हो, हॉस्पिटल हो, घर हो, हर जगह पानी घुस चुका है, सैलाब घुस चुका है और इससे लोगों को जो परेशानियां हैं वो काफी ज्यादा बढ़ गई। रेस्क्यू टीम लगातार का रेस्क्यू कर रही है और साथ ही साथ ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, इसकी वजह से रेस्क्यू टीम है वो गलियों के अंदर जाकर, सड़कों पर, घरों के आसपास जाकर ये चेक करने की कोशिश कर रहे हैं कि कोई फंसा ना हो, कोई जरूरतमंद फंसा ना हो और तमाम तरीके की जो जरूरत है वो उन तक पहुंचती है। ये तमाम तस्वीरें हम लगातार देख रहे हैं और ये बारिश के कहर की बाराबंकी की जो तस्वीरें सामने आ रही है वो तस्वीरें आप देख रहे हैं। स्थानीय प्रशासन पूरा जोर लगा रहा है और इससे जुड़ी जो ग्राउंड रिपोर्ट है वो हम आपको दिखाते हैं। बाराबंकी जियारत की टीम ने मोर्चा संभाल लिया है और रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। ऐसे लोग जो इस नाले के आसपास बचे हुए हैं उनकी कोशिश की जा रही है ताकि जो है जो बचाव कार्य है वो तेजी से चला जाए। कई टीमें जियारत की लगाई गई है, जो जियारत के जवान है वो खुद जो है वो पूरा मोर्चा संभाल चुके हैं और धीरे धीरे करके एक एक करके लोगों को जियारत की टीम बाहर निकाल रही है। कितने लोग हुए अब तक निकाल? थाना देखो पूरा भर गया। कितने लोग निकाल चुके सर अब तक? क्या दोनों तरफ चल रही हो? यहाँ पे एक टीम दूसरी तरफ का लगातार जो है वो जो टीम है जियारत की वो लगी हुई है। देखिए रेस्क्यू किया जा रहा है और लोगों को बाहर निकाला जा रहा है जो लोग अंदर पानी में फंसे हुए थे। कोशिश ये है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को यहाँ बाहर निकाला जाए क्योंकि जो पानी का वाटर फ्लो है